हेलो फ्रेंड, वेलकम टू अन्नपूर्णा किचन। आज मैं बनाने जा रही हूँ खांसी की ऐसी दवाई जो हमारी पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी, जुकाम, फेफड़ों में जमा हुआ बलगम, सांस की नली पर सूजन, इन सब को जड़ से ख़त्म कर देगी। तो आइए बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए हम लेंगे 3 से 4 बड़ी इलायची, 2 चम्मच लौंग, 2 चम्मच काली मिर्च और इन सबको हम तवे पर अच्छे से भून लेंगे। तो ये एक आयुर्वेदिक दवाई है और जैसा कि आप सभी जानते हैं, एलोपैथिक दवाइयों के हमारे शरीर पे बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो ये उन सब का एक सब्स्टिट्यूट है एंड ये कफ सिरप्स की जगह आप इसे बनाकर ले सकते हैं। ये हमें फ़ायदा भी करेगी और कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं देगी और ये इन रोग को जड़ से ख़त्म कर देगी। जैसे ही ये भुन जाए हम इन्हें मिक्सर ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। भुनने के बाद ग्राइंड करना और भी इजी हो जाएगा। तो इसको हमने ग्राइंड कर लिया है अच्छे से। इसमें जो ये बड़े बड़े पीसीज हैं बड़ी इलायची के, वो हम निकाल देंगे। एक चम्मच सौंठ, ये है 1 चम्मच सौंठ। इसको भी हम तवे पे अच्छे से भून लेंगे। इसको अच्छे से भूनने के बाद हम इसको भी उन्हीं सब चीज़ों में मिला लेंगे जो हमने ग्राइंड करके पाउडर बना के रखी हुई है। तो हमारी सौंठ भुन गई है। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे अपने पाउडर में। इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें मिलाएंगे 2 चम्मच शहद। शहद मिलाने से इसका टेस्ट अच्छा हो जाएगा और आपको खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसका सेवन हमें दिन में 3 बार 1-1 चम्मच की मात्रा में करना है। ध्यान रखिएगा, इसको खाने के बाद आपको पानी नहीं पीना है। लेकिन अगर आप पानी पीना चाहते हैं तो आप ज़्यादा गर्म पानी पी सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज़। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।